तो सुनो, क्या तुम्हें जानकर हैरानी हुई कि तुम्हारा कुत्ता कितना खास है? अभी रुको, जब तक तुम उनके नाक के बारे में नहीं सुनते। जैसे इंसानों के कोई दो फिंगरप्रिंट एक जैसे नहीं होते, वैसे ही हर कुत्ते की नाक का निशान भी बिल्कुल अलग होता है। ये सही है, वो प्यारे थूथन सिर्फ ट्रीट्स सूंघने या शरारत करने के लिए नहीं होते। वैज्ञानिक असल में इन निशानों से उनकी पहचान कर सकते हैं, जैसे पुलिस इंसानों के फिंगरप्रिंट्स से करती है। तो अगली बार जब तुम्हारा कुत्ता तुम्हें अपनी नाक से धक्का दे, तो याद रखना, ये नाक उतनी ही खास है जितने वो है ना कुदरत कमाल की। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और 2500 रुपये का कूपन जीतने के लिए फ्री गिव अवे में भाग लें।